अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मोहम्मद हसन एंड वेलकम बैक टू ऑटो वर्क्स पाकिस्तान। तो आज हमारे पास एक शेवरलेट स्पार्क LSI है जो कि एक GM डेवो की ब्रांड की गाड़ी है। तो इसके यूज़र की कंप्लेन ये थी कि ये बहुत ज़्यादा मिसिंग आ रही है। तो आज हम लोग अपने मॉडर्न डायग्नोस्टिक टूल से फिगर आउट करेंगे कि इसमें क्या क्या हमें प्रॉब्लम्स फेस होती हैं। तो अब हम लोग लॉन्च की हेल्प से गाड़ी के फॉल्ट कोड्स को रीड करेंगे और उन्हें वन बाय वन सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। हम लोग सिंपली इसके OBD2 पोर्ट स्कैनर को गाड़ी के OBD2 पोर्ट से कनेक्ट करेंगे और गाड़ी की इग्निशन को ऑन करेंगे। तो अब हमने इसके स्कैनर को गाड़ी के पोर्ट के साथ कनेक्ट कर दिया है और ये हमारे पास एशियन गाड़ी है, इसलिए हम एशिया सिलेक्ट करेंगे। देन वी विल सिलेक्ट डेवो बिकॉज इट इज़ मेड बाय डेवो। फिर हम गाड़ी का मॉडल नंबर सिलेक्ट करेंगे। देन वी विल सिलेक्ट इट्स पावर ट्रेन एंड देन हम इसके ECU के पैरामीटर्स को स्टडी करेंगे एंड इस तरह हम इसके फॉल्ट कोड्स को यहाँ से रीड करें। तो ये हमारे इसके फॉल्ट कोड्स आ रहे हैं। एक इसमें मैप सेंसर का सिग्नल लो है और इग्निशन कॉइल जो हमारी सिलेंडर नंबर 1 और 2 की है उसमें माल फंक्शन है। तो अब हमारे पास दो फॉल्ट कोड्स आ रहे हैं। एक हमारे पास है कि सिलेंडर नंबर 2 मिसफायर एंड द सेकंड वन इज मैप सेंसर सिग्नल लो। अब हम लोग वन बाय वन इन फॉल्ट कोड्स को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। सो एज यू गाइस कैन सी, अब हम इसकी ओल्ड कॉइल को रिमूव करेंगे। तो सबसे पहले इसकी सारी वायर्स को डिस्कनेक्ट कर देना है। ऊपर स्पार्क प्लग की वायर्स को इस तरह से हमने डिस्कनेक्ट करना है कि हमें पता हो, किसी तरह आपने नंबरिंग कर लेनी है या टेपिंग कर लेनी है ताकि हमें पता लग जाए कि सिलेंडर नंबर 1 की तरफ कौन सी जा रही है, सिलेंडर नंबर 2 की तरफ कौन सी जा रही है और सारे सिलेंडर्स मिक्स ना हो। ताकि ये एक मेन मसला आता है जब हम कॉइल रिमूव करते हैं। अभी हमने इसकी कॉइल रिप्लेस की है, हमने नई कॉइल डाली है और गाड़ी बिल्कुल परफेक्ट कंडीशन में होगी। तो कॉइल डालनी है, हम 4 ही आते हैं, हमने इसके ऊपर मार्क भी कर लेने हैं। और ये ध्यान रखना है कि कॉइल के ऊपर मार्क हो होता है कि सिलेंडर नंबर 1 और चेसिस के ऊपर भी मार्क हुआ है कि सिलेंडर नंबर 1 और 4 को इधर कनेक्ट करना है, 1 और 4, और जो सिलेंडर नंबर 2 और 3 है उसको इधर कनेक्ट करना है, सिलेंडर नंबर 2 और 3। तो ये चीज़ ध्यान में रखने वाली होती है। तो कॉइल चेंज करने के बाद अभी हम इसके रीड फॉल्ट कोड्स करेंगे। तो नो फॉल्ट कोड्स मतलब हमारी गाड़ी एकदम एग्जैक्ट